हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे एम्ब्रोडिल एलएस सिरप के बारे में, जिसे एरिस्टो कंपनी द्वारा बनाई गई है। फ्रेंड्स, इस सिरप में लीवोसल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट मिलाई गई है। फ्रेंड्स, यह सिरप गीली खांसी यानी बलगम वाली खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। थैंक यू।